नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस टैबलेट के बारे में जिसका नाम है कफसिल फोर्ट। कफसिल फोर्ट टैबलेट, क्या क्या इसके यूजेज हैं, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है, कब करना है, क्या क्या इसके बेनिफिट हैं, क्या क्या आपको इसके फ़ायदे मिल सकते हैं, कब इस्तेमाल करना है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसकी कंपनी है, क्या क्या चीज़ें इसमें डली हुई हैं और किस किस बीमारी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले, शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि इस हमारी वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक जरूर देखें, ताकि आप इस मेडिसिन के बारे में, इस टैबलेट के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ, अधिक से अधिक जान पाएँ और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक यानी कि लास्ट तक जरूर देखें। बात करेंगे कफसिल फोर्ट टैबलेट के बारे में। कफसिल फोर्ट टैबलेट आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, किसी भी रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन भी ये टैबलेट अवेलेबल है, कहीं से भी ऑनलाइन आप इसे परचेज कर सकते हैं, कहीं से भी आप इसे खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, बात करेंगे हम लोग इसके फ़ायदों के बारे में, इसके बेनिफिट के बारे में, क्या क्या आपको इसके फ़ायदे मिल सकते हैं, क्या क्या इसके बेनिफिट आपको मिल सकते हैं। तो दोस्तों, कफसिल फोर्ट जो है, आपको खांसी है, नज़ला है, जुकाम है, बुखार है, इन सभी चीज़ों में आपको ये टैबलेट फ़ायदा देगी। आपको ये टैबलेट बहुत ही अधिक बेनिफिट देगी। अगर आपको सर्दी खांसी हुई है, जुकाम हुआ है, हल्का फुल्का बुखार भी आ रहा है और या फिर ज़्यादा खांसी आपको हो गई है, तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कीजिए। यकीन मानिए, कुछ ही टाइम में आपकी जो खांसी है, आपकी जो जकड़न है छाती में या फिर कंजक्शन है, कोई भी चीज़ ऐसी, तो आपकी ये टैबलेट ख़त्म कर देगी। जुकाम है, उसको भी ये टैबलेट आराम देगी, आपको फ़र्क देगी बहुत। बात करेंगे कफसिल टैबलेट के यूजेस के बारे में, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है, कैसे आपको इसका यूज़ करना है। तो दोस्तों, कफसिल टैबलेट का जो इस्तेमाल है, एक गोली सुबह, एक शाम को आप ले सकते हैं। लेने से पहले अपने डॉक्टर से प्रेस्क्रिप्शन ले सकते हैं। आप डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं कि आपकी बीमारी के हिसाब से डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेगा कि आपको कितनी गोली दिन में लेनी है और कैसे लेनी है। तो दोस्तों, इसका वैसे जो यूज़ होता है नॉर्मल, एक टैबलेट सुबह, एक शाम को होती है। ज़्यादा प्रॉब्लम में एक टैबलेट सुबह, एक दोपहर, एक शाम ले सकते हैं आप, लेकिन गुनगुने पानी के साथ इसका इस्तेमाल करना होता है। हल्के से गुनगुने पानी के साथ आप इसे ले सकते हैं। दूध के साथ इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो कंजक्शन है वो बढ़ सकती है, इसलिए पानी का ही इस्तेमाल करें, दूध का इस्तेमाल ना करें। बात करेंगे दोस्तों इसकी कंपनी के बारे में, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेडविन इसकी कंपनी है। बहुत ही शानदार कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है। अब बात करेंगे इसके कंपोनेंट के बारे में कि क्या क्या चीज़ें इसमें डली हुई हैं। तो इसमें पैरासीटामोल, साथ में डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, डोक्सिलामाइन और साथ में फिनाइलफिनामिन, सारा कुछ ये डला हुआ है। बहुत ही शानदार इसके कंपोनेंट हैं। इन कंपोनेंट में आपको रिजल्ट जो है बहुत ही शानदार ये टैबलेट देने वाली है। तो दोस्तों, बात करेंगे अब इसके प्राइस के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, 37 रुपीज़ इसका प्राइस है। 37 रुपीज़ में आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस टैबलेट का अगर आप लगातार इस्तेमाल करते हैं, अगर आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो डॉक्टर से आप सलाह लेते हैं। डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेगा इसके साथ आपको क्या क्या और मेडिसिन लगानी है। तो दोस्तों, ज़्यादा प्रॉब्लम में आप और मेडिसिन लगवा लीजिए साथ। अगर हल्की प्रॉब्लम है, आपको हल्की सी खांसी है, जुकाम है या फिर हल्का हल्का बुखार आ रहा है, तो आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, लगातार इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो यकीन मानिए आपकी जो खांसी है जड़ से ख़त्म हो जाएगी, हमेशा हमेशा के लिए। और आपको बहुत ज़्यादा ये आराम देगी टैबलेट। एक रात में ही आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा इस गोली को लेने के बाद। रात को सोते टाइम गर्म पानी से अगर आप ये लेते हैं तो आपको इस टैबलेट का रिजल्ट ज़्यादा अच्छा मिलेगा, ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा इस टैबलेट का। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे, लाइक करें, शेयर करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं इस चैनल पर। तो दोस्तों, अगर आपको इस मेडिसिन से रिलेटेड कुछ भी पूछना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। 24 आवर के अंदर, 24 घंटे के अंदर हम आपको आपके कमेंट को जवाब जरूर देंगे। तो दोस्तों, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।